Hi guys, folks, this is Prasanta Mehtani of Easy Learning Classes, getting you her thoughts, her vision, her views, her opinions with the lesson My Quotes, My Thoughts and My Vision, to learn English with expressions that storm my heart all the day in profusion. So why let them fade away as illusions? Rather share them with you all and make each and every one a part of even my wits' infusion. And hereby we go with the quotes or phrases or scribblings that I keep making. Let bygones be bygones. Bury your differences with foes in order to assure bliss and dismiss rifts. Accept the fact that all are different, yet vehemently reverential. So why be inimical or preferential? Realizing that being different is fine, it's being unhappy with oneself that makes one sardonic and snappy. Life is crappy if you get too serious about what you have and what you want, further leaving you totally mired and tired. Therefore, laugh out your sorrows to stay zany and zappy. Now let's explain this. Let bygones be bygones. जैसे हम हिंदी में बोलते हैं, बीती बीती को भूलने दो. Bury your differences, अपने जो भी आपके मन मुटाव है उन्हें दफना दीजिए. With foes, foes है दूसरा वक्त अपने दुश्मन के लिए. एक है enemies, दूसरा है foes. In order to assure, assure means welcome करना, रास्ता दिखाना. Bliss, bliss is happiness and dismiss rifts. Drifts is तनाव, मन मुटाव, उनको हम रिस्क करते हैं, उनको डिसमिस करना पड़ेगा. Accept the fact कि हम सब अलग अलग हैं. Yet vehemently means passionately, reverential, लेकिन हर किसी में बहुत कला है, बहुत हुनर है और उन सब के लिए हमें इज्जत होनी चाहिए. So why be inimical or preferential? Inimical मतलब तकलीफ देना, तंग करना, और preference करना कि ये अच्छा है, ये बुरा है. Realizing that being different is fine, अलग होना ठीक है. किसी को म्यूज़िक, किसी को डांस, किसी को आर्ट, कोई कैसा बंदा होगा, कोई कैसा. इट्स बीइंग अनहैप्पी विथ वन सेल्फ. अगर आप अपने में खुश नहीं हो तो यू विल बी सार्डोनिक. सार्डोनिक मीन्स बहुत ही दुखी, बहुत ही सैड, बहुत ही. एंड स्नैपी, स्नैपी मीन्स बात बात पे चिढ़ना, बिना कारण के चिढ़ना. लाइफ इज क्रैपी, मतलब क्रैपी मतलब भद्दी, जिंदगी भद्दी हो जाएगी. इफ़ यू गेट टू सीरियस, आप बहुत सीरियस हो जाओगे मुझे इस बारे में कि मुझे क्या चाहिए, मुझे क्या पसंद है, मुझे क्या करना चाहिए. फर्दर लीविंग यू टोटली, और आप बिल्कुल मायर्ड मतलब एक मैश में, एक तारों के उसमें फंस जाओगे, अपने ही विचारों में फंस जाओगे और थक जाओगे. देयरफॉर इसीलिए आप लाफ आउट योर सॉरोज टू से, आप अपने दुखों को हंस के टाल दीजिए. टू स्टे ज़ैनी एंड ज़ैपी. ज़ैनी मीन्स ज़ैनी मीन्स एसोट्रिक, एक्सेंट्रिक, थोड़ा दीवानापन होना चाहिए. एंड ज़ैपी इज़ लाइवली, एक्टिव. तो ऐसे खुश मिजाज और खुले दिल वाले व्यक्ति बन जाइए. गॉट इट? नेक्स्ट कोट इज यू विन only when your heart refuses to sin or pin, regardless of the fact that the brain incessantly impugns, corrupts or threatens to even create the worst rakus or drin. You take it all and more gauchery, sportingly to your stride, and sit and grin. Now nobody can gainsay that this isn't a win-win situation. तो यह बहुत ही खूबसूरत कहावत है. You win, आप जीतोगे only when the heart, जब आप दिल से पाप नहीं करना चाहोगे या किसी को पिन नहीं करना चाहोगे या किसी पर उंगली नहीं उठाओगे. रिगार्डलेस, बावजूद इसके कि आपका दिमाग आपको बार बार इम्प्यून करता है मतलब गाली गलौज करता है, आपको करप्ट करने की कोशिश करता है, आपको थ्रेटन करता है, धमकी देता है टू क्रिएट, क्योंकि दिमाग को मस्ती बहुत है. द वर्स्ट रेकिस और दिन. रेकिस मतलब कि जाकर करो गड़बड़, और दिन फैलाना मतलब आवाज़ करना. दिन इज़ आवाज़ इन इंग्लिश. यू टेक इट ऑल दिस, ये सब आप लेते हो दिमाग का इतना गड़बड़. एंड मोर गॉशरी. गॉशरी इज़ एम्बैरसमेंट. एम्बैरसमेंट जो किसी को नीचा दिखाने से एम्बैरसमेंट होती है, वो एम्बैरसमेंट लज्जित करता है. स्पोर्टिंगली
बहुत ही स्पॉटिंगली आप लेते हो, टू योर स्ट्राइड, और खाली बैठ के हंसते हो कि दिमाग को जो करना है करने दो, मैं बुरा नहीं बनूंगा. नाउ नोबडी कैन गेन से, और ये बात कोई गेन से मतलब कॉन्ट्रडिक्ट ही, डिनाई ही नहीं कर सकता कि ये एक विन विन सिचुएशन है, टोटल विन विन सिचुएशन. मतलब आप पूरी तरह से अभी खुशहाल जिंदगी जियोगे. एंड द नेक्स्ट phrase or thought for the day is, only if you listen you will stop feeling imprisoned. Always don't come with grievances, showing me your references, preferences or differences. Sometimes leave it to me to draw upon the right inferences and work on your nuances, cause that will lead you to the stage of pure opulence. Then only will you be able to liberalize your soul from nuisances by developing the synergy of thought, desire and word in consonance. Always, तो मैं ये कहना चाहती हूँ, अगर आप सुनोगे तो ही इस कैद से आप मुक्त रहोगे. ऑलवेज, हमेशा मेरे पास अपने दुख दर्द मत लेके आओ कि मुझे फिर शोइंग मी योर प्रेफरेंसेस, रेफरेंसेस कि मेरे को ये जानता है, ये मुझे पहचानते हैं और इनको रेफ़र करती हूँ मैं. और प्रेफरेंसेस कि मुझे क्या चाहिए, मेरे साथ क्या हो रहा है, यहाँ मेरे ज़िंदगी में कितने तनाव हैं, मुझे क्या नहीं पसंद है, वेदर इट्स इंग्लिश स्पीकिंग और इट्स तनाव. समटाइम्स लीव इट टू मी टू ड्रॉ अपॉन द राइट इन्फ्रेंसेस मतलब जिस किताब से हम ज्ञान लेते हैं, जहाँ से हम नॉलेज इंफॉर्मेशन लेते हैं, उसको इन्फ्रेंसेस. एंड वर्क ऑन योर न्यूएंसेस. न्यूएंसेस वो होता है कि आपकी फाइनर पॉइंट्स, जैसे कलरिंग, शेडिंग, आपको निखारने के लिए आपके फाइनर पॉइंट्स को मैं कैसे निखारूं, वो मुझ पर छोड़ दो. कॉज दैट विल लीड यू टू अ स्टेज ऑफ प्योर ऑपुलेंस. ऑपुलेंस मतलब रिचनेस, लैविशनेस, बड़कपन, बहुत ही खूबसूरती, बहुत ही मैग्निफिशेंट, बहुत ही गुड, प्योर ऑपुलेंस. आप इतने शानदार हो जाएंगे कि देखने लायक हो जाएंगे. देन ओनली विल यू बी एबल टू लिबरलाइज योर सोल फ्रॉम न्यूसेंसेस. तो आपका दिल आपको कचोटना बंद करेगा, न्यूसेंस करना बंद करेगा. बाय डेवलपिंग द सिनर्जी. सिनर्जी क्या होती है? हार्मनी, उनका तालमेल ऑफ योर थॉट, आपके थॉट, डिज़ायर और वर्ड्स इन कॉन्सोनेंस. कॉन्सोनेंस, ये वर्ड कॉन्स्टेंट से होता है. कॉन्सोनेंट वो होता है जैसे अल्फ़ाबेट्स होते हैं, तो कॉन्सोनेंट्स में मतलब उनका जो रिदम है वो ख़राब नहीं हो, जब थॉट, डिज़ायर और वर्ड एक साथ होते हैं. वेरी ब्यूटिफुल कोट इट इज़. एंड today's lesson of quotes ends over here. I hope you all are truly enjoying and feeling as blissful as me when I'm explaining all this, because I relate to you all somewhere. And tell me how close we relate to each other in our thoughts, so that I feel I'm on the right track. Thank you so much for taking so much interest and for loving me this way. Thanks. Keep it up, dear.